Hello everyone, I am Ibadur Rahman and in this video I will explain exercise 12C of class 7th mathematics, chapter name linear equation in one variable. In this chapter we will discuss about the words problem based on linear equation. So let's start exercise 12C. First question, the number decreased by 7 is 25, find the number. First, if you want, you can take a screenshot of all these questions. Now, I will solve just only solution of the question number 1. Suppose we have a number x. Okay. What is the question? The number decreased by 7. Suppose we have a number. Suppose the number be x. The number bx. Okay, now it is given that the number decreased by 7, the number decreased by 7, so x minus 7 is 25. Means agar hum kisi number mein se 7 ko minus kar dein to humko kya milta hai? 25 milta hai. Find the value of the number. So x is equal to 7 ka side change hoga to sign change ho jayega, side change to sign change. So 25, 7 transfer to right side, it will be change in plus sign. Okay, 25 plus 7 is equal to 32. So what is your answer? 32 as a given number. Okay, now second question. In question number 2, it is given that the number increased by 10 is 16. Isme kya tha? Decreased by 7 tha. Ab kya keh rahe hain? Increased by 10. सपोज नंबर क्या सपोज कर लेते हैं हम x है. ओके, लेट अस सपोज दैट नंबर बी x. ओके, अब आपसे क्वेश्चन में क्या है? द नंबर इंक्रीज्ड बाय 10. इंक्रीज बाय 10 मीन्स x प्लस 10. द रिजल्ट विल बी 16. ओके, देन व्हाट इज द वैल्यू ऑफ द नंबर? सो ट्रांसफर x ट्रांसफर टू सॉरी 10 ट्रांसफर टू राइट साइड. 16 माइनस 10. 16 माइनस 10 इज इक्वल टू 6 as the answer. Okay, it is question number 2. Now third question. In question number 3, it is given that the number is multiplied by 2 and 8 is added to the product. The result is 50. Find the number. Hum suppose kar lete hain. Let us suppose that. Number is equal to x. Okay, number भी x. ये suppose कर लिया. अब आपसे देखिए कहा क्या है? The number is multiplied by 2, so 2x. And the 8 is added to the product. और इसमें 8 add कर दिया जाए. The number is multiplied by 2 and 8 is added to the product. इसके product में 8 add कर दिया जाए. द रिजल्ट इज 50. आपका रिजल्ट क्या होता है? 50. फाइंड द नंबर. अब इस इक्वेशन को हमको सॉल्व करना है. 8 ट्रांसफर टू राइट साइड. सो एक्स 2x इज इक्वल टू 50 माइनस 8 मीन्स 2x इज इक्वल टू 42. सो x इज इक्वल टू 42 अपॉन 2. x इज इक्वल टू 42 अपॉन 2. नाउ डिवाइड 42 बाई 2. 2 2 जो 4 एंड 2 1 जो 2. So number is 21. It is your answer. Okay. Now question number 4. Now question number 4. Listen carefully. The number is subtracted from 23. The result is 10 less than twice the number. Find the number. पहले suppose कर लेते number x है. Suppose that number be x. ये आपको हर question में suppose करना होगा. आप x, y, z कुछ भी suppose कर सकते हैं. Suppose that नंबर भी x. द नंबर भी x. ओके, ये सपोज कर लिया. नंबर क्या x है. अब जरा सा क्वेश्चन को सुखिएगा. द नंबर इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम 23. द नंबर इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम 23 मीन्स 23 में से नंबर को माइनस कर लिया जाए. द रिजल्ट इज 10 लेस देन ट्वाइस द नंबर. मीन्स ट्वाइस द नंबर से रिजल्ट कितना होगा? 10 लेस होगा.
द नंबर इज सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम 23, द रिजल्ट इज ट्वाइस 10 लेस देन इट्स ट्वाइस, या 10 लेस देन ट्वाइस द नंबर। तो ट्वाइस नंबर करने पे 2x मिलेगा, उससे 10 कम आएगा जो रिजल्ट होगा। इस पूरे इक्वेशन को हमको सॉल्व करना है। आप जैसे भी सॉल्व कर सकते हो ट्राई करिए सॉल्व करने के। x को एक तरफ करेंगे, नंबर को एक तरफ, 10 को लेफ्ट साइड में लेके आए, 23 प्लस 10, एंड इधर x को राइट साइड में ट्रांसफर कर दीजिए, 2x प्लस 1x। नाउ 23 प्लस 10 इज इक्वल टू 33, मीन्स 3x। आपको x की वैल्यू चाहिए ना, x एज ए नंबर, सो x इज इक्वल टू 33 अपॉन 3, डिवाइड 33 बाई 3, वी गेट 11 एज ए आंसर। ओके, इट इज क्वेश्चन नंबर 4। नाउ क्वेश्चन नंबर 5, राइट हियर, क्वेश्चन नंबर 5। ओके लिसन, 2/3 ऑफ ए नंबर इज इंक्रीज्ड बाय 9, द सम विल बी 19, फाइंड द नंबर। सो फर्स्ट ऑफ ऑल सपोज नंबर बी x, सपोज नंबर बी x, ये सपोज कर लिया आपने। अब क्वेश्चन को फिर से सुनते हैं क्या कह रहा है। 2/3 ऑफ द नंबर इज इंक्रीज्ड बाय 9, मीन्स इस नंबर का 2/3 ऑफ द नंबर इज इंक्रीज्ड बाय 9, मीन्स उसमें ऐड कर दिया जाए। द सम विल बी 19, सम क्या मिलता है आपको, 19 मिलता है। फाइंड द वैल्यू ऑफ x, मीन्स फाइंड द नंबर। अब इसको सॉल्व करना है। x 9 को क्या करिएगा आप, ट्रांसफर कर दीजिएगा राइट साइड, ये ना होगा, मीन्स 2 अपॉन 3x इज इक्वल टू 19 माइनस 9, कितना हो जाएगा, 2 अपॉन 3x इज इक्वल टू 10, ये ना। अच्छा, आपको वैल्यू किसकी चाहिए थी, x की। तो अब क्या होगा, 3 का क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, 3 यहाँ पे जाएगा एंड 2 अपॉन में आ जाएगा, मीन्स आपको क्या मिल जाएगा, x इज इक्वल टू, यहाँ लिख देते हैं, x इज इक्वल टू 10 मल्टीप्लाइड बाई 3 अपॉन 2, देखिए 3 डिवाइडेड बाई 2। अब इसको आप सॉल्व कर लीजिए जैसे मर्जी, 2 1 2 एंड 2 5 10, x इज इक्वल टू 3 इंटू 5, सो x इज इक्वल टू 15 एज ए आंसर। ओके, इट इज योर आंसर, क्लियर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 6। इन क्वेश्चन नंबर 6 इट इज गिवन दैट द सम ऑफ 1/8, 1/12 एंड 1/20 पार्ट इज 31, फाइंड द नंबर। तो सपोज कर लें नंबर आपका है x, क्लियर, सपोज नंबर भी x, सपोज नंबर भी x। ओके, ये सपोज कर लिया आपने कि ये नंबर आपका x है। ओके, अब देखिए कहा क्या है, द सम ऑफ 1/8 मीन्स 1 अपॉन 8x प्लस सम है 1/12, 1 अपॉन 12 पार्ट ऑफ x एंड 1/20 पार्ट ऑफ x इज इक्वल टू 31। फिर से सुन लीजिएगा, द सम ऑफ 1/8, 1/12, 1/20 पार्ट इज 31, फाइंड द वैल्यू ऑफ x, मीन्स हमको नंबर फाइंड करना है। तो सबसे पहला काम 8, 12 एंड 20 का हमको LCM निकालना होगा। व्हाट विल बी LCM ऑफ 8, 12 एंड 20? आप LCM निकाल लीजिएगा, LCM कितना हो जाएगा, 120 एज ए LCM। ओके, 8 में कितने से मल्टीप्लाई करें कि 120 आ जाए, इसको डिवाइड कर दें मालूम हो जाएगा, 15 8 120 ना, सो 15 मल्टीप्लाइड बाई न्यूमरेटर, 12 10 120, सो 10 मल्टीप्लाइड बाई न्यूमरेटर एंड 26 120, सो 6 मल्टीप्लाइड बाई न्यूमरेटर इज इक्वल टू 31। नाउ 15 प्लस 10 25 प्लस 6 31 अपॉन 120 x इज इक्वल टू 31। नाउ फाइंड द वैल्यू ऑफ x,
ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, एक्स इज इक्वल टू 31 मल्टीप्लाइड बाई 120 अपॉन 31 कैंसिल आउट, सो एक्स इज इक्वल टू 120 एज ए आंसर। क्लियर? क्या किया, 1/8, 1/12, 1/20th पार्ट ऑफ एक्स इज इक्वल टू 31, इन सब का सम दिया गया था 31। हमने एलसीएम निकाल लिया, आप एलसीएम कैसे निकालिएगा 8, 12 एंड 20 का, 8, 12 एंड 20 इसका एलसीएम चाहिए ना। देखिए 2 4 ज़ 8, 2 6 ज़ 12, 2 10 ज़ 20 अगेन डिवाइड ऑल द टर्म बाई 2, 2 2 ज़ 4, 2 3 ज़ 6, 2 5 ज़ 10 नाउ मल्टीप्लाई ऑल दिस नंबर, 2 मल्टीप्लाइड बाई 2 मल्टीप्लाइड बाई 2 मल्टीप्लाइड बाई 2 3 मल्टीप्लाइड बाई 5, तो एलसीएम क्या हो जाएगा, एलसीएम आपका हो जाएगा 2 × 2, 2 × 3 मल्टीप्लाइड बाई 5। अब इन सबको आप मल्टीप्लाई कर लीजिए तो आपको रिजल्ट क्या मिल जाएगा, 120। यहाँ पे 120 एज ए एलसीएम। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 7, सीमाज लिटिल सिस्टर इज नाउ 5 ईयर ओल्ड, मीन सीमा की जो छोटी सिस्टर है वो 5 ईयर की है, इफ़ हर एज इज 2 ईयर मोर देन 1/4 ऑफ सीमाज एज, हाउ ओल्ड इज सीमा। इसका मतलब अगर से उसकी एज सीमा की एज के 1/4 पार्ट से 2 ईयर ज़्यादा हो तो बताइए सीमा की एज क्या है। हम यहाँ सपोज कर लें, लेट अस सपोज दैट सीमाज एज बी एक्स, सपोज सपोज सीमाज एज बी एक्स ईयर्स, ओके ये सपोज कर लिया। अब क्वेश्चन में क्या कह रहा है, सीमा की एज का 1/4, इफ़ हर एज इज 2 ईयर मोर देन 1/4 ऑफ द सीमा एज, बिन सीमा की एज का 1/4 ये हो गया 1/4x, इससे 2 ईयर मोर है प्लस 2 इज इक्वल टू एज ऑफ सीमाज लिटिल सिस्टर एज, है ना। देखिए अब फिर से क्वेश्चन सुन लीजिएगा, सीमाज लिटिल सिस्टर इज नाउ 5 ईयर ओल्ड, क्लियर हो गया। इफ़ हर एज इज 2 ईयर मोर, मोर के लिए प्लस 2, 2 ईयर मोर देन 1/4 ऑफ सीमाज एज, वॉट इज द एज ऑफ सीमा, इसको सॉल्व करना है। सो 1/4x इज इक्वल टू 5 माइनस 2, 5 माइनस 2 मीन्स 3, क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, 4 का मल्टीप्लाई 3 में हो जाएगा, सो x इज इक्वल टू 3 मल्टीप्लाइड बाई 4, 3 मल्टीप्लाइड बाई 4 मीन्स 12 ईयर्स। ये किसकी एज हो गई, सीमाज एज। क्लियर? नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 8, क्वेश्चन नंबर एट, वन नंबर इज 9 मोर देन अदर, तो हम एक नंबर को x सपोज कर लें, दूसरा वाला जो होगा वो x प्लस 9 हो जाएगा। सपोज फर्स्ट नंबर भी x, ओके अदर क्या हो जाएगा, यह सेकेंड नंबर, अदर नंबर आपका हो जाएगा। अब इसमें क्या कहा है, वन नंबर इज 9 मोर देन अदर, तो जो सेकेंड नंबर है आपको, सेकेंड नंबर वो पहले वाले से 9 ज़्यादा है, या दूसरा जो भी नंबर है उससे 9 ज़्यादा है। एक नंबर x है तो दूसरा वाला 9 प्लस x होगा। और क्या कहा है, इफ देयर सम इज 63 मीन्स एक नंबर x हो गया और दूसरा नंबर x प्लस 9 इज इक्वल टू 63। नाउ फाइंड द वैल्यू ऑफ x, आपको x की वैल्यू फाइंड करनी है, सो x प्लस x 2x प्लस 9 इज इक्वल टू 63। 9 ट्रांसफर टू राइट साइड मीन्स 2x इज इक्वल टू 63 माइनस 9 इज इक्वल टू 54 मीन्स x इज इक्वल टू 54 अपॉन 2, सो x इज इक्वल टू 27। फर्स्ट नंबर क्या था, x था ना, फर्स्ट नंबर इज इक्वल टू x मीन्स 27 एंड सेकेंड नंबर
सेकेंड नंबर क्या था आपका, एक्स प्लस नाइन, सो 27 प्लस नाइन मीन्स 36। ओके, दीज टू नंबर आर गिवेन। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन। नाउ क्वेश्चन नंबर नाइन, अब इसमें देखिए क्या कह रहा है, द सम ऑफ टू नंबर इज 64 एंड द सेकेंड नंबर इज 16 लेस देन द फर्स्ट नंबर। अगर हम ये सपोज कर लें फर्स्ट नंबर आपका x है, फर्स्ट नंबर भी x, तो सेकेंड नंबर कितना हो जाएगा आपका, सेकेंड नंबर हो जाएगा, सुनिएगा फिर से, द सम ऑफ टू नंबर इज 64 एंड द सेकेंड नंबर इज 16 लेस देन फर्स्ट नंबर। 16 लेस देन फर्स्ट नंबर मीन्स फर्स्ट नंबर से 16 माइनस कर दें तो सेकेंड नंबर हो गया। एंड द सम ऑफ टू नंबर इज 64, सम ऑफ टू नंबर, ये फर्स्ट नंबर हो गए एंड ये सेकेंड नंबर, इसका सम कितना है 64। नाउ फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स। ओके, एक्स प्लस एक्स इज इक्वल टू 2x, माइनस 16 इज इक्वल टू 64। नाउ 16 ट्रांसफर टू राइट साइड मीन्स 2x इज इक्वल टू 2x इज इक्वल टू 16 माइनस 64 माइनस 16, 64 माइनस 16, 64 माइनस 16 मीन्स 48, 2x इज इक्वल टू 48। ओके, व्हाट इज द वैल्यू ऑफ x, सो x इज इक्वल टू 48 अपॉन 2, डिवाइड 48 बाई 2 वी गेट 24। सो नंबर कौन कौन से, x इज इक्वल टू 24 एंड सेकेंड नंबर 16 माइनस 24, फर्स्ट नंबर x हो गया 24 एंड सेकेंड नंबर आपका 16 माइनस 24, सेकेंड नंबर इज इक्वल टू x माइनस 16 है तो वैल्यू ऑफ x मीन्स 24, सो 24 माइनस 16 इज इक्वल टू 8। तो व्हाट इज द टू नंबर गिवन, टू नंबर 24 एंड 8 एज ए आंसर। इट इज योर फर्स्ट नंबर x इज इक्वल टू 24 एंड सेकेंड नंबर 16 लेस देन फर्स्ट नंबर, सो 24 माइनस 16 इज इक्वल टू 8 एज ए सेकेंड नंबर। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। ओके, लिसन, क्वेश्चन नंबर 10, वन नंबर इज 7 टाइम्स द अनदर नंबर। सपोज वन नंबर फर्स्ट नंबर भी x, देन सेकेंड नंबर इज 7 टाइम्स ऑफ द अनदर नंबर, इसको 7x कर लें, क्लियर। नाउ इफ 14 इज एडेड टू द सम ऑफ द नंबर मीन्स इन दोनों के सम में अगर 14 ऐड कर दें, इनका सम कितना हो जाएगा x प्लस 7x। इफ 14 इज एडेड, ये इनका सम हो गया, इफ 14 इज एडेड टू द सम ऑफ द नंबर द रिजल्ट इज 38, द रिजल्ट इज 38, फाइंड द वैल्यू ऑफ एक्स या फाइंड द नंबर्स। तो फर्स्ट ऑफ ऑल 1x प्लस 7x इज इक्वल टू 8x एंड 14 ट्रांसफर टू राइट साइड, 38 माइनस 14 इज इक्वल टू 24, सो 8x इज इक्वल टू 24 मीन्स x इज इक्वल टू 24 अपॉन 8, 8 3 24, x की वैल्यू मालूम हो गई, फर्स्ट नंबर आपका हो गया था x, सो x इज इक्वल टू 3 एंड सेकेंड नंबर कितना हो जाएगा 3x, सेकेंड नंबर 7x इज इक्वल टू 7 मल्टीप्लाइड बाई 3 इज इक्वल टू 7 नंबर भी 21, 7 3 21, सो दीज टू आर योर रिजल्ट, फर्स्ट नंबर इज 3 एंड सेकेंड नंबर इज 27 मीन्स रिजल्ट आर 3 एंड 27, कोई भी पहला कोई भी दूसरा हो सकता है, वो कोई इशू नहीं है, क्लियर। इट इज़ योर क्वेश्चन नंबर 10। ओके ओके, ऑन दिस नेक्स्ट पेज फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 11 क्वेश्चंस आर गिवन, सो इफ यू वांट यू कैन टेक स्क्रीनशॉट ऑफ दिस क्वेश्चन। ओके, क्वेश्चन नंबर 11, जॉन इज 7 ईयर ओल्डर देन हर सिस्टर एंड द सम ऑफ देयर एज इज 21 ईयर्स, फाइंड देयर एज। तो सिस्टर की एज अगर x सपोज कर लें तो जॉन की एज क्या हो जाएगी, x प्लस 7। क्वेश्चन नंबर 11, जॉन ए इज 7 ईयर ओल्डर देन हर सिस्टर। तो अगर जॉन की एज सपोज कर लें
सपोज हर सिस्टर इज सपोज सिस्टर्स एज, सिस्टर एज भी एक्स, ये सपोज कर लिया जाता है। तो जॉन की एज क्या होगी? जॉन की एज हो जाएगी एक्स प्लस सेवन। वाई? लिसन क्वेश्चन, जॉन इज सेवन ईयर ओल्डर देन हिज सिस्टर, मीन्स जो सिस्टर की एज है उससे जॉन सेवन ईयर ओल्डर है। सो अगर जॉन की एज एक्स सपोज करेंगे तो सिस्टर में से एक्स माइनस करना होगा, और सिस्टर की एज एक्स सपोज करेंगे तो जॉन को एक्स प्लस सेवन करना होगा। एंड द सम ऑफ देयर एज इज 21। सम ऑफ देयर एज मीन्स एक्स प्लस सेवन इज इक्वल टू 21। इट इज गिवन एंड सम ऑफ देयर एज इज 21। फाइंड देयर एज, सो एक्स प्लस एक्स मीन्स 2x एंड 7 ट्रांसफर टू राइट साइड। 21 माइनस 7 इज इक्वल टू 14। इफ 2x इज इक्वल टू 14 मीन्स एक्स इज इक्वल टू 14/2। 14/2 मीन्स एक्स इज इक्वल टू 7। क्लियर? एक्स की वैल्यू मालूम हो गई। सिस्टर की एज कितनी हो गई? एक्स। एंड जॉन की 7+7, क्योंकि एक्स की वैल्यू 7 है। तो सिस्टर्स एज क्या हो जाएगी आपकी? सिस्टर्स एज हो जाएगी, सिस्टर एज एक्स आपने सपोज किया था 7 ईयर्स। ओके, एंड जॉन की एज क्या है? एक्स प्लस 7। जॉन्स एज इज इक्वल टू एक्स प्लस 7। तो एक्स की वैल्यू पुट कर दें, 7+7 इज इक्वल टू 14 ईयर्स। इट इज द एज ऑफ जॉन। ओके, क्वेश्चन नंबर 11। ओके, इट इज क्वेश्चन नंबर 11। नाउ क्वेश्चन नंबर 12। नाउ क्वेश्चन नंबर 12, इट इज क्वेश्चन नंबर 12। ओके, लिसन क्वेश्चन नंबर 12। फाइंड थ्री कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स विच सम हुज सम इज 108। तो अगर हम ये सपोज कर लें, लेट अस सपोज दैट थ्री कॉन्जिक्यूटिव नंबर, लेट द कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स बी। देखिए फिर से क्वेश्चन सुनिएगा, फाइंड द थ्री कॉन्जिक्यूटिव नंबर हुज सम इज 108। थ्री कॉन्जिक्यूटिव नंबर मीन्स, व्हाट मीन ऑफ कॉन्जिक्यूटिव? कॉन्जिक्यूटिव मीन्स लगातार आने वाला। ओके, लगातार आने वाला, जैसे हम लोग बोलते हैं कि 1, 2, 3, 4 या 5, 6, 7, 8, इस तरीके के नंबर आप बोलते हैं, 20, 21, 22, ये कॉन्जिक्यूटिव नंबर। इनके बीच में गैप कितने का है? सिंगल डिजिट का है। तो आप क्या सपोज करिएगा, एक नंबर x सपोज कर लें, नेक्स्ट जो होगा 1 के डिफरेंस पे होगा। सपोज कर लीजिए एक्स प्लस 1, उसके बाद जो होगा उनका भी डिफरेंस 1 का होगा, तो ये होगा एक्स प्लस 2। इसमें 1 ऐड किया ये मालूम हो गया, इसमें 1 ऐड किया ये मालूम हो गया, ये थ्री कॉन्जिक्यूटिव नंबर हो गए। फिर से क्वेश्चन को रिपीट करते हैं, फाइंड थ्री कॉन्जिक्यूटिव नंबर हुज सम इज 108, मीन सम ऑफ ऑल थ्री कॉन्जिक्यूटिव नंबर इज इक्वल टू 108। सो फर्स्ट नंबर प्लस सेकेंड नंबर प्लस थर्ड नंबर इज इक्वल टू 108। एक्स प्लस एक्स प्लस एक्स 3x एंड 1+2 इज इक्वल टू 3 मीन्स 108। नाउ 3x इज इक्वल टू 108 माइनस 3, सो यू कैन राइट 3x इज इक्वल टू 108 माइनस 3 इज इक्वल टू 105। ओके, सो एक्स इज इक्वल टू 105 अपॉन 3 मीन्स 35। आपने नंबर क्या सपोज किए? एक्स 35, एक्स प्लस 1 35 प्लस 1, एक्स प्लस 2 35 प्लस 2। तो आपके नंबर क्या क्या हो जाएंगे? फर्स्ट नंबर है एक्स, 35 हो गए। एक्स प्लस 1 की वैल्यू क्या होगी? एक्स प्लस 1 मीन्स 35 प्लस 1, तो सेकेंड नंबर भी 36। उसके बाद कौन सा है? एक्स प्लस 2 मीन्स 35+2, 35+2 मीन्स 37। सो नंबर्स कौन कौन से हो गए आपके?
35 फर्स्ट नंबर, उसके बाद 36, उसके बाद 37, ये आपका हो गया आंसर। अच्छा एक बात और, लीनियर इक्वेशन की एक क्वालिटी ये होती है कि जो आपको आंसर मिल रहा है आप उसको चेक कर सकते हैं कि वो आंसर आपका करेक्ट या रॉन्ग या क्या है। तो उसके लिए सपोज हमको क्या करना था, सम निकालना था 108। अगर इन सारे नंबर को हम ऐड कर लें, जो नंबर यहाँ आपको रिजल्ट मिले 35, 36 एंड 37, अगर इनका सम 108 मिल जाता है तब तो ठीक है, ये आपका आंसर करेक्ट है, अदरवाइज कुछ मिस्टेक हो रही है। देखिए 5 प्लस 6 11 प्लस 7 8 18 कैरी 1 333 9 प्लस 110 108 इज अ करेक्ट आंसर, सो योर रिजल्ट इज करेक्ट। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन, नाउ क्वेश्चन नंबर 13। इन क्वेश्चन नंबर 13 इट इज गिवन दैट फाइंड टू कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर हूज सम इज 57। कॉन्जिक्यूटिव ऑड मीन्स ऑड में टू का गैप होता है, इवन में टू का गैप है, जैसे हम बोलते हैं 2, 4, 6, 8, इसमें दो दो का गैप है, 1, 3, 5, 7 इसमें भी टू का गैप है, तो कॉन्जिक्यूटिव ऑड या इवन जब भी नंबर सपोज किया जाएगा तो आप में गैप कितने का रखिएगा, टू का रखिएगा। सपोज कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर आर एक्स एंड एक्स प्लस टू। फिर से सुन लीजिए, फाइंड टू कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर्स हूज सम इज 56। ओके हूज सम इज 56 इट इज ई ओके कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर हूज सम इज 56 मीन्स x plus 2 इज इक्वल टू 56। इट इज गिवेन x प्लस एक्स मीन्स 2x एंड 56 माइनस 2 इट इज टू ट्रांसफर टू राइट साइड इट साइन विल बी चेंज मीन्स 2x इज इक्वल टू 54। क्लियर, इफ 2x इज इक्वल टू 54 मीन्स x इज इक्वल टू 54 अपॉन 2 x इज इक्वल टू 54 अपॉन 2 सो x इज इक्वल टू 27। आपने नंबर कौन से सपोज किए, x एंड x प्लस 2, सो x की वैल्यू तो 27 हो गई, x प्लस 2 की वैल्यू कितनी हो जाएगी, 27 प्लस 2 इज इक्वल टू 29। सो नेक्स्ट नंबर x प्लस 2 इज इक्वल टू 27 प्लस 2 इज इक्वल टू 29। सो टू कॉन्जिक्यूटिव नंबर्स आर 27 एंड 29 एज ए आंसर। ओके नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 14। इन क्वेश्चन नंबर 14 इट इज गिवन दैट फाइंड टू कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर हुज सम इज 86। कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर मीन्स ऐसे दो नंबर जो लगातार आ रहे हों, मीन्स एक एक वो दो दो के गैप पे आ रहे हैं, इवन या ऑड जब कॉन्जिक्यूटिव वर्ड यूज होगा तो इवन या ऑड के लिए आपको टू ऐड करना है, सिंपली कॉन्जिक्यूटिव होता तो हम वन ऐड करते, कॉन्जिक्यूटिव इवन है तो यानी कि दो का गैप होगा। एक नंबर सपोज कर लेते हैं x एंड नेक्स्ट नंबर आपका हो जाएगा x प्लस 2, जैसे इससे पहले के क्वेश्चन में भी ऑड नंबर के लिए किया था। सम ऑफ टू कॉन्जिक्यूटिव इवन नंबर इज 86। इट इज गिवन दैट सम ऑफ टू नंबर इज 86। सो x plus 2 इज इक्वल टू 86 इट इज गिवन। नाउ कैलकुलेट द रिलेशन एंड फाइंड द वैल्यू ऑफ x। x प्लस एक्स मीन्स 2x इज इक्वल टू 86। सो 86 माइनस 2 सो 2x इज इक्वल टू 84 मीन्स x इज इक्वल टू 84 अपॉन 2 2 4 ज़ 8 2 2 ज़ 4 x इज इक्वल टू 42 हो गए। हमने नंबर क्या सपोज किया, एक x है 42 मिल गई, एक वैल्यू सपोज किया था x प्लस 2, तो नेक्स्ट नंबर आपका क्या हो जाएगा, x प्लस 2 इज इक्वल टू 42 प्लस 2। x प्लस 2 इज इक्वल टू वैल्यू ऑफ x इज इक्वल टू 42 एंड प्लस 2 इज इक्वल टू 44। सो दीज टू नंबर एज योर आंसर। ओके नाउ फ्रॉम क्वेश्चन नंबर 5 वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट वीडियो। सो विद द हेल्प ऑफ दिस वीडियो एंड टेक हेल्प विद एग्जाम्पल ट्राई टू सॉल्व रिमेनिंग पार्ट ऑफ दिस क्वेश्चन।
इन केस ऑफ एनी डाउट यू मे कॉन्टैक्ट मी ऑन माई व्हाट्सएप नंबर. थैंक यू एवरी वन. गुड बाय.